بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللہ کے فضل و کرم سے ہماری گفتگو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سیرت پر چل رہی ہے. دین کے الگ الگ عنوانات اور الگ الگ ابواب ہیں، لہذا حدیث مستقل ایک فن ہے، تفسیر ایک مستقل فن ہے، اور فقہ میں بھی احکام مستقل ایک فن ہے. اس طرح سیرت ایک الگ فن ہے. تفسیر میں قرآن کی آیتیں کب اتریں، اس کا مفہوم کیا ہے، اور ہمارے لیے اس میں تعلیم اور پیغام کیا ہے، یہی حال حدیث میں ہے کہ حدیث میں جو باتیں بیان کی جا رہی ہیں، جو واقعات بیان کیے جا رہے ہیں، اس سے ہمارے حرام حلال کے احکام کی تفصیل کیا معلوم ہوتی ہے، اخلاقیات کے لیے اس میں کیا رہنمائی ہے، اس کا ایک باب ہے، یعنی اس کا ایک موضوع ہے جو عام طور سے ہم آپ سنتے ہیں. لہذا قرآن کے نسبت سے جو باتیں ہمیں معلوم کرنی ہو، اس کو درس قرآن میں سننا پڑتا ہے اور وہاں اسی کو موضوع بنایا جاتا ہے، اور حدیث میں ہوتا ہے. سیرت جب ہم سنیں گے تو سیرت میں عام طور سے جو موضوع رہتا ہے اور اس کی گفتگو کا جو محور ہوتا ہے، جو گفتگو کا جو ٹاپک ہوتا ہے، وہ عام طور سے جو ترتیب سے جو سال بسال واقعات پیش آئے اور جو اہم واقعات پیش آئے وہ ذکر ہوتے ہیں. لہذا سیرت میں مکی زندگی کا جب ہم تذکرہ کریں تو اس میں سال بسال بات آگے کیسے بڑھی، مسلمانوں کے اوپر ظلم ہوا اور انہوں نے اس کو برداشت کیسے کیا، اور کفار کی طرف سے کیا رد عمل ہوتا تھا اور وہ کیا اعتراضات کرتے تھے، ان کو کیا جواب دیا جاتا تھا، ان کے ظلم کی ترتیب کیسی رہی، کیسے روز بروز بڑھتی رہی، اس کی تفصیلات کیا رہیں، یہ سیرت کا مضمون ہوتا ہے. اور جب مدینہ تشریف لائے، مدینہ میں خاص خاص واقعات پہ کیا پیش آئے، تو مدنی زندگی میں جو خاص خاص پیش آتے تھے، عام معمولات زندگی کے علاوہ، معمولات زندگی میں اس سے مراد یہ ہے کہ نماز میں اگر کسی نے غلطی کی تو آپ نے اصلاح کی، نماز کے کچھ احکام بتائے، اسی طرح روز مرہ کے ضرورت کے تعلق سے جو احکام اور اصلاح کرنے کی بات ہوتی تھی وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اصلاح فرماتے تھے. لہذا روزے کے تعلق کی باتیں اور قربانی کے تعلق کے مسائل اور اس کی تفصیلات، اس کے فضائل، یہ سب کچھ روزانہ یہ معمول میں شامل تھا. یہ ترتیب اور یہ تعلیم اور یہ تبلیغ کی جا رہی تھی اور امت کو سمجھایا جا رہا تھا، تو وہ ہم حدیث میں اور قرآن میں سنتے ہیں. سیرت میں جب ہم آتے ہیں تو سیرت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو خاص خاص واقعات اپنی زندگی میں، جو اس مہم کو آگے بڑھانے کے لیے جو کچھ بھی آپ کو کرنا پڑا، وہ سب کیا تھے. اسی لیے مدنی زندگی میں جنگوں کا تذکرہ بار آتا ہے. یہ میں نے اس لیے کہا کہ تاکہ چونکہ سیرت کے عنوان پر جو سب سے اہم گفتگو ہوگی اور جو موضوع رہے گا وہ جنگوں کا ہی رہے گا، کیونکہ ہر سال بڑا بڑا واقعہ، کوئی نہ کوئی بڑا بڑا بڑے بڑے واقعات پیش آئے. لہذا سب سے بڑا واقعہ جنگ کے نام پر، پہلی جنگ، یعنی اس سے پہلے تو سرایا ہوئے ہیں، چھوٹی چھوٹی جنگ ہوئی ہیں جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے، کوئی کہیں کا دکا شہادت یا ان کی طرف سے مارے جانے کی خبریں ہیں، اور کہیں کچھ کچھ لوگوں کے بھاگ جانے کے، کچھ لوگوں کے پکڑے جانے کے، یہ سب خبریں بدر سے پہلے زیادہ نہیں ہیں. لیکن ایک فیصلہ کن جنگ جو ہوئی وہ بدر کی جنگ تھی، بڑی تفصیلات ہیں اس کی، اور اس جنگ کا بہت بڑا حالات کو بدلنے میں یا ایک حالات میں، نیا حالات کے اندر ایک مزاج پیدا کرنے میں اس جنگ کا بہت بڑا دخل ہے. لہٰذا اس کو بہت تفصیل سے سنا بھی جاتا ہے اور قرآن نے ذکر بھی کیا ہے.
लिहाजा सूरह अनफाल तकरीबन गजवाए बदर की रात के से मुताल्लिक है तकरीबन। इसी तरह जो एक बड़ा वाकया पेश आया वो बनू कैनुका यानी शव्वाल में, रमजान में बदर पेश आई है और शव्वाल में बनू कैनुका को उनकी उनकी अपनी हरकत की वजह से उनको मदीना छोड़ना पड़ा। तो एक आबाद कबीला जमाने से उसको शहर से निकाला जाए उनकी अपनी हरकतों की वजह से, उनके अपने जरायम की वजह से। लिहाजा एक बड़ा वाकया है ये, और वो सीरत के अंदर एक अहम मौका था उस वाकये के पेश आने का और वो इकदाम करने का, ये फैसला लिया। इसी तरह फिर बात आगे बढ़ती है और साल भर छोटे मोटे मुख्तलिफ जंगों के वाकयात पेश आते हैं। फिर एक बड़ी जंग पेश आती है गजवाए उहद, अगले साल शव्वाल में रमजान में नहीं ठीक 11 महीने के एक बड़ी जंग पेश आई गजवाए उहद, लिहाजा उसका तस्करा उसकी तफसीलात। इसके बाद गजवाए उहद के बाद हम आप सुनते आ रहे हैं 3 हिजरी का वाकया यह गुजर गया, और 3 हिजरी के बाद अब शव्वाल के बाद ज़िका दिलहिज्जा 2 महीने बचते हैं। उसके बाद हम चौथी सदी में चौथे साल में दाखिल हो जा रहे हैं, यानी अभी हिजरत का चौथा साल। अब चौथे साल में क्या बड़े बड़े वाकयात पेश आए वो हम सुन रहे हैं, लिहाजा उसमें से एक अहम वाकया जो आया वो बनू नज़ीर का, यानी वो यहाँ भी उनकी अपनी हरकत की वजह से एक बहुत बड़ा उन्होंने खिलाफ मुआशरा और खिलाफ मुआहिदा उन्होंने एक हिम्मत कर डाली और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के कत्ल की साजिश किया, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जान को खत्म करने के लिए उन्होंने एक मंसूबा बनाया। लिहाजा बहुत खतरनाक बात थी। लिहाजा अब रबीउल अव्वल में यानी सन 4 हिजरी के मुहर्रम सफर रबीउल अव्वल में इनको मदीने निकाला गया। लिहाजा बदर, फिर बनु कैनुका का मामला खत्म होना, फिर ओहद का पेश आना, फिर बनु नजीर, और इस बीच में छोटे छोटे वाकयात पेश आए, मैं सबको जिक्र नहीं कर रहा हूँ चूंकि। तो ये बातें ही मौजू में रहती हैं, यानी सीरत के मौजू में उमूमन ये बातें आएंगी। बनु नजीर में हमने सुन लिया कि उनके उस हरकत की वजह से बनु नजीर का वाकया पेश आया और उनको अपना शहर छोड़ना पड़ा, और बहुत सारी बातें मैं मतलब बार बार आपके समझने की है। सीरत का सबक बार बार दोहराना चाहिए, हर जैसे हमारी नमाजें कैसे सही होंगी, हमारे आमाल में जो करने के काम हैं और जो नहीं करने के काम हैं वो तफसीलात जो कुरान हमसे चाहता है वो हमको कहाँ मिलेंगी, वो हदीस में मिलेंगी। लिहाजा कुरान और हदीस ईमान को मजबूत करना अपने रब से रिश्ते का के लिए जाहिर सी बात है कुरानी मौजूआत को बार बार सुनना और पढ़ना चाहिए, वो एक अलग काम है। फिर उसके बाद उसकी तफसीलात को इत्मीनान की जानने के लिए हदीस का ताल्लुक चाहिए, हदीस से रिश्ता चाहिए। लिहाजा और फिर हम जब दुनिया में जीते हैं तो हम अल्लाह के किताब के साथ हमारा रब्त मत रहे, और हमारी जिंदगी में जो अल्लाह हमसे मुतारता है वो हम पूरा होता रहे, वो पूरा करने के लिए हमें हो सकता है कभी रुकावट पेश आए, कभी कोई मुख्तलिफ मसाइल पेश आए, कभी मुख्तलिफ मुश्किलात का सामना करना पड़े, तो मुश्किलात को कैसे हल करना है, उन मुश्किलात के लिए क्या तदबीर और क्या हिकमत अमली इख्तियार करनी है, उसके लिए सीरत का पढ़ना बहुत जरूरी है। सीरत सिर्फ बायोग्राफी नहीं है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत सिर्फ बायोग्राफी नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 23 साल नबुवत के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरह गुजारे उसकी कहानी नहीं है, और वो कोई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुहब्बत में उसको पढ़ लेने और उन शबो रोज को जाने का तकद्दुस की हद तक मामला नहीं है, बल्कि सीरत हमारे लिए सीरत है, वो मुल्कों के लिए सीरत है, वो मुआशरे समाज के लिए सीरत है, उसकी रोशनी में हमारे वो तमाम मसाइल वो तमाम उलझने और वो तमाम मुश्किलात उसकी रोशनी हमारे लिए हम नुमाई हासिल होती है, जिसके लिए आज हम परेशान हैं।
जिसके लिए हम कभी इधर जा रहे हैं कभी उधर जा रहे हैं, जिसके लिए हम फलसफियों के फलसफे छान रहे हैं, जिसके लिए हम पॉलिटिकल साइंस पढ़ रहे हैं, जिसके लिए हम पता नहीं क्या क्या पढ़ रहे हैं। बेशक आप तमाम दुनिया में राइज तजर्बा को आजमाएं, उसको जाने, उसको सीखें। हम 2000 साल पुराने की पुरानी जिंदगी नहीं गुजार रहे, हम 1400 साल पुरानी जिंदगी नहीं गुजार रहे, हम इस दौर में गुजार रहे हैं जिस दौर में वो सारे मसाइल हैं जो आज से 50 साल पहले थे। लिहाजा जिंदगी तो हम अपनी गुजार रहे हैं, लेकिन जिंदगी में जो रुकावटें मसाइल और मुश्किलात जो दरपेश हों, उनका हल कहाँ मिलेगा? उनका हल सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में मिलेगा। सीरतुन नबी क्या है? कुरान का प्रैक्टिकल जो है वो आप सल्लम की सीरत है। कुरान प्रैक्टिकल क्या है? आप सीरत है। अब सियासी तौर पर आपके लिए कोई पेचीदगी पेश आई, आप उसको कैसे हल करेंगे? सीरत उसका हल है। 23 साल जिंदगी में उसका हल हर हाल में मिलेगा। हमारा कोई भी मरहला, हमारा कोई भी अमल ऐसा हो नहीं सकता, कोई भी जिंदगी मोड़ और कोई भी मुआशरा की उलन ऐसी हो नहीं सकती जिसके लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साला जिंदगी में हमें कोई रहनुमाई और कोई उसूल हासिल ना हो जाए। तो ये सीरत इसलिए पढ़ी जाती है। हम इसको जंग जंग असल में दूसरों ने हमने दूसरों में सिर्फ हमारे इन सीरत में जो जंगों का गजवात का तज़किरा आता है तो दूसरों को बड़ी आग लगती है कि ये खाली जिहाद पढ़ाते हैं, खाली गजवात पढ़ाते हैं। आप ये बताइए दुनिया की कौन सी तारीख ऐसी है, कौन सी किस कौम की और किस मुल्क तारीख ऐसी है जिसका सबसे जब उसकी तारीख पढ़ी जाए तो उसमें सबसे अहम जो अबवाब होते हैं वो लड़ाइयों और जंगों के अलावा दूसरी और कोई चीज होती है। ये दूसरे पढ़े कोई मसला नहीं, अगर अहले इस्लाम उन उस तारीख को दोहराएं तो आप मुजरिम हैं, औजु बिल्लाह मिन शैतान रजीम। अजीब नाइंसाफी की बात है। लिहाजा बिल्कुल दुनिया नाइंसाफी करेगी, दुनिया अपना काम कर रही है तो हमें भी अपना काम करना है। हमें क्या काम करना है? हमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत में अपने अहवाल और अपने मसाइल का हल ढूंढना है और हल वही है। लिहाजा मैंने जो तफसील बताई, देखें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्तकिल मुस्तकिल आपकी नजर है और कब किस पर क्या फैसला करना है वो फैसले हो रहे हैं और उनको बरूए कार लाया जा रहा है, लिहाजा सिखाया जा रहा है कि हमेशा हालात आपके मुआफिक हो। ऐसा तो हमने नबी की ज़िम्मे भी नहीं दिया। और आप हमेशा ये सोचें कि आपके लिए कोई वही का निजाम आएगा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 23 साल वही की जिंदगी हमारे लिए काफी है। लेकिन ये जो सीरत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कहा गया कुरान में, लक़द काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में हमारे उसमें हसना है, वो उसमें हसना हर मैदान में है, हर पहलू में। लिहाजा आप जिन मसाइल गुजर रहे हैं, हम जिस तरह अपने बच्चों को सीरत पढ़ाते हैं उसी तरह मुझे कहने में कोई तकल्लुफ नहीं कि हमारे हुक्मरानों को भी ये सीरत पढ़नी चाहिए। सीरत का एक एक सफा एक एक बाब पढ़ना चाहिए। हमारे तमाम मुआशरे के तमाम शोबों को, हमारे मुअल्लिमीन और मुदर्रिसीन को पढ़ना चाहिए, हमारे अइम्मा और हमारे मस्जिद की मुतवल्लियान को पढ़ना चाहिए, हमारी फौज को पढ़ना चाहिए, एक एक सफा एक एक बाब पढ़ना चाहिए। इसी तरह हमारे बड़े बड़े वुलाते उमूर, हमारे बड़े बड़े जिम्मेदारान को पढ़ना चाहिए, हमारी इन इन, इन अबवाब के एक सफे को बाज़ाब्ता हमारे वुज़रा को पढ़ना चाहिए, हर एक को पढ़ना चाहिए। जब वो दूसरी चीजें पढ़ सकते हैं, जब वो रोजाना की खबरें पढ़ सकते हैं, जब वो मुख्तलिफ फलसफे पढ़ सकते हैं, जब वो गलत खबरें पढ़ सकते हैं, जब वो फ्रॉड और झूठ की दास्तान पढ़ सकते हैं, तो फिर नबी की सीरत पढ़ने क्या हर्ज है और किसका खौफ है और क्या उसमें रुकावट है? क्यों हमें पढ़ना चाहिए? बेशक ये किताबें लिख इसलिए जाएंगे ताकि इससे रहनुमाई हासिल हो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कुरान ने ऐलान किया कि नबी की 10 साल जी में जंगों की तारीख से ये नजरिया और ये राय कायम नहीं करनी चाहिए
कि नबी कौम को, अवाम को या अपनी उम्मत को परेशान करने का ज़हन रखता था, ये उसके ऊपर जुल्म करने, उसके अंदर जुल्म करने का मादा था, हरगिज़ नहीं। कुरान ने इस किस्म की हर जो कुछ भी, इस किस्म का हल्का सा भी शायबा किसी किताब में पैदा हो सकता है, अल्लाह ने उसको साफ कर दिया सूरह तौबा के आखिर में, लक़द जाकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनितुम। वो उसकी जात तो ऐसी है कि वो तुमको परेशानी में देखना नहीं गवारा है, उसको वो तुमको परेशान होते हुए देखना बर्दाश्त नहीं कर सकता। लक़द जाकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनितुम हरीसुन अलैकुम, वो आपके लिए हर वक्त फिक्र में रहता है, हर वक्त आपके मसले में आपकी फिक्र लगी रहती है। बिल्मुमिन रऊफुर रहीम, और वो मोमिनों के लिए बहुत नरम गोशा रखने वाला और हर वक्त उनके लिए रहम का मादा रखने वाला है। लिहाजा इस किस्म की तमाम चीजें सल्लम के ताल्लुक से अल्लाह ने खुद साफ कर दी। लिहाजा ये जंगें क्यों हुई हैं? ये जंगें इसलिए हुई हैं ताकि जुल्म खत्म हो, ये जंगें इसलिए खत्म हुई हैं, ये जंगें इसलिए हुई है ताकि नाइंसाफी मिट जाए, ये जंगे इसलिए हुई है ताकि जालिम का जुल्म ना बढ़े और खत्म हो जाए, ये जंगे इसलिए हुई है ताकि इंसानियत अल्लाह अपने बंदों से जो चाहता है वो जरूर जमीन पर हो, और अल्लाह अपने बंदों कभी भी जो चाहता है वो अच्छा चाहता है अपने बंदों की, जिस तरह अल्लाह की जात अल्लाह लतीफुम बिइबाद, अल्लाह अपने बंदे पर बहुत ज्यादा रहम करने वाला है, बहुत हल्की हल्की बातों, छोटी छोटी बातों की सिलसिले में अल्लाह अपने बंदों के ऊपर आसानी और रहना चाहता है। लतीफ का लफ्ज है, लतीफ यानी छोटी छोटी बातों के लिए भी अल्लाह ताला अपने बंदों के बारे में रहम का पहलू रखता है, छोटी छोटी बात, छोटी छोटी आपके अगर एक रुए में भी कोई तकलीफ हो तो उसकी भी के मामले में भी अल्लाह रहीम है, अल्लाह लतीफ यरज़ुकुम यशाउल अज़ीज। लिहाजा अल्लाह की जात जो है, जो अल्लाह अपने बंदों से चाहता है, वही सिफत अल्लाह ने अपने नबी को भी। लिहाजा ये जंगों का तस्करा सुन के किसी को टेंशन नहीं आना चाहिए, तो कुछ हुआ है वो देखना चाहिए कि हमेशा ज्यादती, सबसे पहली ज्यादती दुश्मन की तो ये होती है कि वो इस रुए जमीन पर अल्लाह का खाके अल्लाह ने पैदा किया, सब कुछ अल्लाह, हर शय अल्लाह की है। यानी अब देख लें आप, हमें हकीकतन हर चीज पर अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। अगर हमारे कारोबार ठंडे पड़े हों या हम दूसरे किसी परेशानी में हों, हम आसानी से घर में जा रहे हैं, घर आ रहे हैं, हम मस्जिद में नमाज पढ़ने जा रहे हैं, ये अपने आप में बहुत बड़ी नेमत है। अब अगले आप हमको अंदाजा लग गया कि एक कुछ लोगों की कि अजीब, इसको हम क्या ताबीर दें हमें नहीं समझ में आता है। लिहाजा एक अजीब सूरत हाल पैदा हुई तो घर से निकलने पर पाबंदी लग गई। अब ये घर से निकलने की पाबंदी, कोई साजिश कामयाब हो और कोई साजिश कामयाब ना हो, ये अल्लाह के हाथ में, ये साजिश बनाने वाले के हाथ में नहीं। अभी हम आगे चल के उस बात पर आ जाएंगे। लिहाजा ये अल्लाह का निजाम, हर शय अल्लाह की नेमत। अगर सुकून से दुनिया का नाम चल रहा है और आपके मामूलात, अपने मामलात, अपने मामलात आपके मामूलात मामूल पर हैं, ये खुद अपने आप में अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। लिहाजा तो ये बात है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की में ये तस्करे आते हैं, जंगों का तस्करा आता है और बार बार अखीर तक वही तस्करा आएगा, यहाँ तक के आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की विसाल का जब तस्करा आएगा तो उस विसाल के तरे में भी जंग का तस्करा आएगा। हजरत उसामा रजी अल्लाह तआला अन्हु की क्यादत में जो लश्कर रवाना हो रहा था, वो बिल्कुल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के साथ वो मौजू जुड़ा हुआ है। लिहाजा ये तो बिल्कुल तस्करे जारी रहेंगे। तो बनू नजीर की अपनी हरकत की वजह से उनको ये सजा मिली। लिहाजा देखें आप गौर से सुने, जिस जवाब की तरफ मैंने इतनी तमहीद के जरिए इशारा करने की कोशिश की है कि बदर में एक दरवाजा, मतलब एक सिलसिला शुरू हुआ और कुरैश की कुव्वत को जवाब मिलना शुरू हुआ और कुरैश की हिम्मत को टूटने का दरवाजा खुला और उसके बाद वो सिलसिला आगे बढ़ता जा रहा है। चार मुनाफिकीन, यानी चार दुश्मन सबसे बड़े मदीने के अंदर थे, तीन बड़े बड़े यहूद के कबीले और मुनाफिकीन। सबसे पहला कबीला दूसरे ही साल में जंगे बदर के फौरन बाद
अंदर का जो एक एक, एक सांप था आस्तीन का, अल्लाह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको मदीने से बाहर निकाला। ये बात कम हुई। इसके बाद फिर ओहद का मसला आया। ओहद में बन कुरैश का कुरैश के साथ दोबारा वाकया पेश आया, लिहाजा कुरैश जीत तो नहीं सके, उनकी ताकत में ओहद के अंदर इजाफा नहीं हुआ है। थोड़ी देर के लिए हौसला जरूर बढ़ गया होगा, लेकिन मुसलमानों के जरूर 70 सहाबा शहीद हुए, लोग मारे गए, लिहाजा उसमें उनको फतह तो नहीं हुई, लेकिन उनकी जोर टोट के और नीचे आया है ओहद के बाद। अब उसको मैं आगे आगे हम सुनेंगे तो मालूम पड़ जाएगा। उसके बाद अब हमारी मेहनत जारी रहनी चाहिए, हमारी कोशिशें जारी रहनी चाहिए, हम मुहिम पे मुस्तकिल कायम रहना चाहिए। लिहाजा उसके बाद अब जब ओहद का मामला खत्म हुआ, अब संचार में यानी 6 महीने के बाद ओहद के बनु नजीर जो मदीने में दूसरा कबीला कुरैश का इसका था, वो जो खेती बाड़ी के ऊपर और गल्ले अनाज के कारोबार पे सब्जा था, मदीने से इसका सफाया हो गया। अब ये बात खत्म हुई। अब इसके बाद आगे जो दूसरी बात पेश आएगी, सिर्फ 5-7 महीने के बाद दूसरा मरहला पेश आएगा जिसमें क्या कहते हैं बनो कुरैज़ा का भी सफाया हो जाएगा। वो जब ग़ज़वे अहज़ाब का तज़किरा आएगा तब वहां पर हम सुनेंगे। लिहाजा बनु नज़ीर, यहाँ से बनु नज़ीर को खत्म किया गया और उनको वो खुद अपने घरों को तोड़ के और जो कुछ भी ले जा सकते थे वो ले गए, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस पूरे हथियार जो बनु नज़ीर के थे, चूंकि उनको कहा गया था कि हथियार एक भी नहीं ले जा सकते, लिहाजा सारे हथियार आप के कब्जे में आए और उनकी जमीने वाउरसकुम उनकी जमीने उनके घर और उनका जो कुछ भी माल बचा जायदाद की शक्ल में वो सब मुसलमानों के कब्जे में आया। फवजा तो अच्छा है, कानून ये है कि जब कहीं लड़ाई हो और उसके लिए लश्कर लेकर जाना पड़े, हथियार के साथ के इस्तेमाल की नौबत आए, तो उसमें जो माल दुश्मन की तरफ से हाथ आता है उसको नफल कहते हैं। नफल या गनीमत, दो नाम है उसके, अल अनफाल वल गनीमत, जिसको सूरह अनफाल में जिक्र किया गया, यसअलूनका अनिल अनफाल वअन्नमा गनिमतुम मिन शैइन फअन्नलिल्लाहि खुमसा। और एक होता है फय, फय फय कहते हैं वो दुश्मन का माल जो बगैर लड़ाई के बगैर लश्कर कशी के हाथ आए। लिहाजा बनू नजीर का जो कुछ भी माल था वो फय था, और फय का कानून ये है कि वो पूरा का पूरा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इख्तियार में होता है, लिहाजा आप उसको अपने समाबदीद पर उसको इस तकसीम करेंगे। उसमें माल गनीमत की तरह तकसीम का निजाम नहीं होता है कि 80% यानी 80% यानी 8 हिस्सा, 8 हिस्सा जंगजुओं में तकसीम किया जाएगा और 2 हिस्सा अपने पास रखा जाएगा, यानी 1/5, एक हिस्सा 5 में का एक हिस्सा चला जाएगा बैतुल माल में और बाकी जो है वो जंगजू हजरात में तकसीम होगा। लेकिन फय में पूरा का पूरा आप सल्लम के लिए होता है। अब उसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज्यादातर जो मुहाजिरीन जो हिजरत करके आए थे और वो अब तक तंगदस्ती के हालात से गुजर रहे थे, बड़ी मुश्किल से वो अपने अपना रोजगार मतलब अपनी अपना निजाम चलाते थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो माल ज्यादातर इन हजरात तकसीम किया और आपने बकिया अपने लिए रखा, और इसी यहीं से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने अजवाज मुतहरात के लिए साल भर का खर्चा और गल्ला वगैरह आप यहीं से हासिल करते थे और पूरे साल का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बंदोबस्त करते थे, यानी पूरे साल के गल्ले अनाज की तरतीब इकट्ठा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनु नजीर के जरिए जो हासिल होती वो आप वहां से हासिल करते थे, और बाकी जो कुछ भी होता वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज्यादातर वो फी सबीलिल्लाह आप उसको इस्तेमाल फरमाते थे। ये आपके सवाबदीद पर था। लिहाजा अब ये हो जाने के बाद अब गौर अब आइए आगे। हमने गज़वे उहद के बाद ये जिक्र किया था कि गज़वे उहद के बाद जो ये रजी और बीर माउना जिसमें 1 में 10 और 1 में 70 लोग जो शहीद हो गए, और गज़वे उहद में 70 शहीद हुए, तो इस तरह तकरीबन कम उबेश 150 सहाबा का शहीद होना, इसकी वजह से मुनाफिकीन और यहूद के अंदर हिम्मत बहुत बढ़ गई थी। अच्छा देखें आप बज़ाहिर सूरत हाल क्या होती है। बज़ाहिर बनू नजीर ने इरादा ये बनाया, उनकी हिम्मत इतनी बढ़ गई थी कि उनको उनकी हिम्मत ये बन गई कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को कत्ल कर दें, इतनी हिम्मत बढ़ गई थी, अंदाजा लगाएं। अब आप उनकी हिम्मत इतनी बढ़ी
और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से जवाब ये मिला कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब ये खबर मिली कि उनका ये इरादा हो रहा था तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी चढ़ाई कर दी। सामने वाला दुश्मन आपके साथ क्या प्लान कर रहा है, आप उसके खौफ में अगर आप डर गए तो फिर आप कुछ कर नहीं सकते। सीरत ये बताती है कि बर मौका कदम क्या उठाना है, वो कदम उठाना चाहिए, उसके लिए मशवरा जरूरी है, अल्लाह की तरफ से रहनुमाई आएगी। अब वही का सिलसिला तो नहीं है, लेकिन इतना याद रखिए अल्लाह ने वही का सिलसिला बंद किया है, अपने बंदों की रहनुमाई का सिलसिला बंद नहीं किया है। वो कैसे होगा? वो ऐसे होगा कि आप सब जब दुनिया में अहले ईमान इकट्ठा होंगे किसी मसले के हल के लिए, तो अल्लाह किसी बंदे के दिल में ऐसा फैसला उसके जबान से जारी कर देगा जिस पर सारे लोग मुत्तफिक हो जाएंगे। ये सिलसिला अल्लाह का बंद नहीं हुआ है, ये सिलसिला आज भी जारी है। अल्लाह ये हुकूमतों के साथ भी करेगा, अल्लाह ये फौज की ताकत के साथ भी करेगा, अल्लाह ये लश्कर के लीडरों जो जिम्मेदारान है उनके साथ भी करेगा। अगर वो अपने मुल्क और अपनी कौम या अपने मजहब और अपने दीन के ऊपर हमले के खिलाफ अगर उसके सिलसिले में कुछ कदम कर उठाने या उस सिलसिले में वो कोई दिफा के लिए या उस सिलसिले में उनको बर वक्त कोई किसी मशवरे की जरूरत है और किसी फैसले की जरूरत है तो वो मशवरा करें, अल्लाह की तरफ से रहनुमाई हर हाल में आएगी। मशवरे में इसीलिए तो कहा गया है कि खैर है, अब वही की शक्ल में जिब्रील आए ये तो अल्लाह ने बंद कर दिया, लेकिन बंदे के दिल में एक दिल में बात डालकर उसके ऊपर मुतमईन कर देना, ये सिलसिला अल्लाह का जारी है और आज तक जारी है। कुरान में अल्लाह ने फरमाया है कि दीन के लिए जो लड़ेगा हम उसकी रहनुमाई करेंगे। वल्लदीना जाहदू फीना लनहदीयन्नहुम सुबुलना, आप हमारे लिए दीन के लिए और अपनी अल्लाह को राजी करने के लिए कोशिश तो करो, रहनुमाई करना हमारा काम है, हम जरूर रहनुमाई करेंगे, हम जरूर रहनुमाई करेंगे। हकीकत क्या है, हमें करना क्या है, हमें यही नहीं मालूम। हम क्या है जनाब, आज के हमारे आज के नए तालीम याफ्ता नौजवान उमूमन आज की नई पॉलिसी के एतबार से, नए निजाम के एतबार से वो एनालिसिस करते हैं। आप यकीन कीजिए वो सारी बातें जिसकी पाबंदी हमारे लिए लगाई जाती है वो सारे तजर्बात वो खुद आजमाते हैं। हमारा दुश्मन उन तमाम तजर्बात को आजमा रहा है जिस तजर्बे को नबी ने इस्तेमाल किया, उस तजर्बे की रोशनी में वो सारे काम सारे वो हरकतें वो करते जा रहे हैं जो हमें करना चाहिए। अल्लाह माफ फरमाए, अल्लाह हमें हिम्मत दे और बेशक इंसान को अल्लाह ताला खैर के लिए कबूल फरमाए। लिहाजा अब बनु नजीर का मामला, उनकी हिम्मत इतनी हो गई थी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बर वक्त कदम उठाया और कदम उठाने के बाद उनके मामले को ठंडा किया। अब देखें आप यहां से सिचुएशन बदल रही है, बनु नजीर जब यहां से निकल गए, जब उनको शहर छोड़ना पड़ा और पूरे साजो सामान को छोड़कर जो कुछ वो अपने सवारियों पर ले जा सकते थे बस उतने ही के ऊपर उनको कनात करनी पड़ी, और शहर से निकलना छोटी बात नहीं होती है। सहाबाए किराम मक्के से छोड़कर आए थे अल्लाह की रजा के लिए, हिजरत के नाम पर खुद आए थे, उनको बल्कि मक्के से लोग निकलने नहीं रहे थे, कुफारे मक्का, कुफारे मक्का उनको जाने उनकी हिजरत पर रुकावट बन रहे थे। ये देखिए ये खैर का कदम है और ये एक कुर्बानी की बात है और ये एक हिजरत की तारीख है, और ये है लोग इनको एक आवाज पे मैं शहर छोड़ना पड़ा और ये इनकी सजा थी और वो सहाबा की हिजरत थी। फर्क देखें आप, हमारे हमें क्या करना चाहिए, हमारा इकदाम क्या होना चाहिए। अब इसके बाद जब ये इसके बाद हिम्मत मुनाफिकीन की हिम्मत को बहुत असर पड़ा, मुनाफिकीन जो बहुत कहते हैं ना जरा जरा सी बात पर सोच बदलती है, आइडियाज और थिंकिंग चेंज होती है, तो इनकी थिंकिंग मतलब इनका जो हौसला बढ़ गया था ये ओहद के बाद और गज़वा रजी और बनु बीर माउना के बाद, बनु नजीर के बाद एकदम से सिचुएशन में तब्दीली आई। लिहाजा बनु नजीर के बाद दो तीन कबीले थे, दो तो निकल गए क्या कहते हैं कि यहूद के, अब बचा एक बनु कुरैजा और एक मुनाफिकीन। लिहाजा मुनाफिकीन की हिम्मत तो बहुत ठंडी पड़ गई क्योंकि इनकी हिम्मत टूट गई। क्यों? इन्होंने कहा भाई ये तो बहुत बड़ा वाकया हो गया, मतलब हमारा एक और हाथ कट गया, अब ये इनकी हिम्मत टूट गई। अब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, यहूद भी दो कबीले खत्म हो गए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बर वक्त ये पेशकदमी फरमाई कि मदीने के इर्द गिर्द दूर दूर तक जहां कहीं भी बाज कबायल और बदू लोग वो रह रह के छोटा छोटा शोजा छोड़ते थे, लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौके को मुनासिब समझा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरन
उस तरफ आपने अपना अपनी तवज्जो उस तरफ आप उस तरफ मुतवज्जे हुए बदुओं की तरफ और आराब की तरफ। लिहाजा जब तक कि आपका यह इरादा बन ही रहा था कि जो हमारे सहाबाए किराम जो खबरें लेते रहते थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा जायजा लेते थे, रोजाना की गुफ्तगु में आप इस बात पर नजर रखते थे कि कहां क्या एक्टिविटी चल रही है, किस सरगर्मी में इर्द गिर्द के लोग मुबतला हैं, और बातों से आप अंदाजा निकालते थे। लिहाजा पता चला कि भाई एक बनु सालबा और बनु मुहारिब और गतफान के जो मुख्तलिफ हैं ये बदू और आराब जो हैं ये मदीने के ऊपर चढ़ाई का प्लान कर रहे हैं। आपको खबर मिली और उनका प्लान बनता कि इतनी देर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ से रवाना हो गए, आपने उजलत की, आपने इंतजार नहीं किया। और जो मैदान थे उनके बनो इन इन कबाइल के, चूंकि बदू तो मैदानी इस इलाके में रहते हैं ना, वो आबादी की शक्ल में नहीं रहते हैं, 25-50 घर वहां, 10 घर वहां, 20 घर वहां बिखरे हुए होते हैं बदू तो, यही मतलब बिल्कुल गांव की शक्ल में आबाद नहीं होते ये। लिहाजा आप सल्लम ने फौरन उनके इरादे की तकमील से पहले आप सल्लम ने अपनी तरफ से रवानगी का ऐलान फरमाया और आप सल्लम रवाना हो गए। ये लोग क्या करते थे, मुसलमानों के कुछ भी कबाइल छोटे इधर उधर किसी का आना जाना होता तो उनको लूट लेते थे, उनको उनको परेशान करते थे, छीन छपट करते थे, किसी को मार डालते थे, ये सब मामला था। लिहाजा फौरन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अचानक पहुंचे वहां, और जब वहां पहुंचे तो वहां ये आप सल्लम जब ये आप सल्लम ने वहां जब अचानक जब पहुंचे हैं तो ये शाम का वक्त था, तो इनके बदू जो है वो अपने जानवर लेकर वापस जा रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहां शाम के वक्त पहुंचे हैं और अचानक जब पहुंचे हैं तो फिर ये सब भगदड़ मच गई, और इनमें से जो लोग अपने जानवरों को ले जा रहे थे तो कोई जानवर छोड़ के भाग गया, कुछ लोग पकड़े गए, ये बहुत सारे जानवर हाथ में आए, बहुत सारे कैदी बन गए। अब इस हालत में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके असल आबादी के इलाके में गए जहाँ ये मुख्तलिफ शक्लों में जैसे भी आबाद थे वहां पहुंचे। वहां पहुंचने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहां क़याम किया और आप मुख्तलिफ जगहों पर गए, ये सारे लोग भाग भाग के पहाड़ों में छुप गए। लिहाजा जो ये प्लान बना रहे थे कि हमला करेंगे, अब इन्होंने सोचा कि ना भाई अब यह हमारे लिए मुनासिब नहीं है और हमें अब हमें ये करना भी नहीं चाहिए। लिहाजा इस हिकमत और इस बर वक्त पेश कदमी से और लश्कर कशी से नतीजा ये हुआ कि ये छोटे जितने बदू और आराब थे ये ठंडे पड़ गए। अब ये ठंडे पड़ने के बाद आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अब देखते जाए, बात आगे बढ़ते जाए, इस पर गौर करते जाइए। अब आप ग़ज़वा उहुद में अबू सुफियान जब अखीर में निकले थे वहां से तो उन्होंने कहा था कि हमारा हमारा आपके साथ वादा रहा, शाबान में फिर हम बदर में मिलेंगे। उन्होंने वादा किया कि उन्होंने मतलब ऐलान दोबारा धमकी देकर निकले कि बदर में फिर हमारी तुम्हारी होगी, ठीक उसी मकाम बदर में शाबान के महीने में। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां से तशरीफ लाए, शाबान के महीने में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1,500 सहाबा के साथ 10 ऊँट थे सिर्फ, और उधर से अबू सुफियान भी निकले, उनके लश्कर 2,000 थे, उनके पास घोड़े 50 थे। लिहाजा आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम निकले और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाज़ाब्ता बदर के मकाम पर पहुंचे। बनु अबू सुफियान मक्के से निकले और मक्के से निकलने के बाद तकरीबन आज के मुताबिक 50 किलोमीटर के अंदर अंदर वो जनाब उन्होंने क़याम किया मरु जहरान पे, और वहां पे पहुंचने के बाद अबू सुफियान मक्के से निकले थे उसी टाइम उनका मूड नहीं था, वो बेदिल होकर निकले थे। लिहाजा वहां पहुंचने के बाद उन्होंने क़याम किया, क़याम करने के बाद इन्होंने कहा कि देखो उनके अल्फाज में सुनाता हूँ, वो कहते हैं कि बेदिल होकर निकले थे और उनको मालूम था कि अगर जंग हुई तो फिर कहीं हमारी शिकस्त का मामला ना हो जाए। अब देखिए ये सारी चीजें बज़ाहिर हमें नजर नहीं आता है, लेकिन ये सारी चीजें दुनिया में नफ्सियात पर नफ्सियात के ऊपर असरअंदाज होती हैं। लिहाजा बनु नज़ीर का वाकया पेश आया, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम बदुओं को ठंडा किया। अब जाहिर सी बात है ये अबू सुफियान को खबर तो हर हाल में मिली होगी, क्योंकि ये भी अपने एक मुखालिफ सबसे बड़े हरीफ और सबसे बड़े दुश्मन के उस वक्त अमीर और सरदार थे। लिहाजा इनके दिल में रोब छाया हुआ था, वक़द अख़ज़ अर्रुह वस्तौलत अला मशाइरिही अलहैबा, और उनके पूरे दिमाग ज़हन और दिमाग में हैबत तारी हो गई थी मुसलमान। लिहाजा मर्रा ज़हरान जब पहुंचे तो उनकी हिम्मत टूट गई और उन्होंने वापसी का रास्ता और उसकी उसके हीले ढूंढने लगे कि यार ये अब आगे नहीं जाना, यहीं से वापस हो लेते। और वादा किया था खुद उन्होंने, धमकी खुद उन्होंने दी थी। अब अंदाजा लगाएं कि इनकी फतह कैसी थी, अगर ये उहद में फतह हुए थे तो अभी ज्यादा दिन नहीं गुजरे हैं, अभी शवाल में हुई है और ये शाबान है, यानी 10 महीने के अंदर की बात है। लिहाजा वकाल अली अस्हाबी,
तो इनकी तो हालत पहले ही से टूटी हुई थी, हिम्मत टूटी हुई थी। इन्होंने अपने दोस्त अपने साथियों से कहा, लश्कर वालों से, कि ए कुरैश के लोगों, इस साल आप ना जाएं, मेरा मशवरा ये है, क्योंकि इस साल जरा सा बारिश बारिश भी हुई है, थोड़ा सा हरियाली भी है, लिहाजा अपने जानवरों के, तुम्हारे चरने के लिए, जानवरों के लिए भी फायदेमंद है, जानवर भी सेहतमंद हो जाएंगे और आपको दूध भी मिलेगा, और ऐसे भी बाहर बहुत सारा कहत फैला हुआ है, लिहाजा मैं तो चला, बाकी आपकी मर्जी। जब अमीर लश्कर ही वापस जाने लगे तो लश्कर का क्या काम होगा फिर? तो वो पहले से ही वो सब तैयार थे, वो भी नहीं चाहते थे। अब नतीजा ये हुआ कि वो सब वापस जाने के लिए सब तैयार हो गए, किसी ने मुखालफत नहीं की। जैसे कि बदर में नहीं मुखालफत कर रहा था अबू जहल, उसने कहा कि हम तो ऐसा मजा चखाएंगे कि वो याद रखेंगे, लिहाजा कोई मुखालफत नहीं हुई और नतीजा हुआ फौरन सब वापस चले गए वहीं से। अब देख लें आप, हमारा काम है, हमारा काम हमें करना चाहिए। अबू सुफियान के दिल में रोब आया, रोब पड़ गया, बहुत सारा वो काम जो दुनिया में होता रहता है हमें नहीं मालूम। हम क्या समझते हैं कि हर साजिश साजिश करने वाले की कामयाब हो जाती है? नहीं, दुनिया में जो आज हम आप जिन हालात से गुजर रहे हैं, इस किस्म की साजिशें हर दो चार महीने पे गुजरती होंगी, या तो साजिश कामयाब नहीं होती होगी या अफराद तैयार नहीं होते होंगे, ऐसा हमेशा होता है। ये आपको पता कैसे चलेगा? जब आप उनके खेमे में जाएं और उनकी तफसीलात मालूम करें तो आपको पता चल जाएगा कि हमेशा ऐसा होता है कि हजारों साजिशें बनती हैं एक साल के अंदर, लेकिन अल्लाह की मर्जी नहीं होती है तो उनकी साजिश वहीं बुलबुले की तरह खत्म हो जाती है। जिस साजिश को कामयाब होना अल्लाह की तरफ से मंजूर होता है, उसमें हमारे लिए अल्लाह की तरफ से आजमाइश, इम्तिहान, अजाब, जो भी हो, अल्लाह हमको बचाए, वो मंजूर होता है और उसकी शक्ल में वो साजिश कामयाब हो जाती है। ऐसा नहीं है कि दुनिया साजिश नहीं कर रही है, हर कौम हर ताकत अलग अलग साजिशें करती है, लेकिन उन साजिशों को अल्लाह कैसे तोड़ता है ये हमें आपको नहीं मालूम। और ये अल्लाह की मशीन जिस दिन से अल्लाह ने दुनिया बनाई और जब तक दुनिया रहेगी, हर वक्त हर दिन चलती है, चाहे दुनिया में अहले ईमान रहें या ना रहें, चूंकि ये दुनिया अल्लाह की है, चूंकि ये दुनिया अल्लाह की है, लिहाजा ये कारनामा हर वक्त चलता है। अभी उसकी मिसाल हजरत खिजर अलैहिस्सलाम के साथ है ना, सबसे बड़ी मिसाल हजरत खिजर के एक वाक्य के जरिए अल्लाह ताला ने पूरी दुनिया का निजाम हमें समझा दिया कि भाई एक कश्ती में ठीक ठाक थी, तोड़ दिया उसको, एक बच्चा जा रहा था उसको कत्ल कर दिया, कत्ल कर दिया, और एक दीवार गिर रही थी उसको सीधा कर दिया। यानी बहुत सारे बने हुए काम बिगड़ रहे हैं और बहुत सारे बिगड़े हुए काम सुधर रहे हैं, और उसमें बसा औकात हमारा कोई दखल नहीं होता, हमारा दखल ना हो, लेकिन मशीयत एजी का एक निजाम है जो हर वक्त एक्टिव है, हर वक्त एक्टिव है। लिहाजा हमें बोलना चाहिए, हक की बात भरपूर बोलना चाहिए, साफ साफ बोलना चाहिए और पूरी हिम्मत बनानी चाहिए। आगे क्या क्या काम हो रहा है वो अल्लाह के हवाले छोड़ना चाहिए। लिहाजा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बदर के मकाम तक आए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 8 दिन वहां मुकीम रहे, 8 दिन, और ये मर्रुज जहरान से ही वापस चले गए। बदर तकरीबन मक्के से मदीने से काफी दूर है और मर्रुज जहरान बिल्कुल मदीने मक्के के बाहर है, ये तो ज्यादा दूर इन्होंने सफर भी नहीं किया और ये वापस चले गए। आदमी भी इनके साथ ज्यादा और इनके पास घोड़े भी ज्यादा, यानी घोड़े का मतलब, घोड़े का जब जिक्र किया जाए ना तो समझ लीजिए टैंक, टैंक की बात हो रही है। इधर 10 टैंक थे, उधर 50 टैंक थे। ये टैंकों की तादाद से कौम फतह और शिकस्त का फैसला नहीं होता है, ये याद रखें। हमारे यहाँ बहुत सारी कौमों का जब मुआजना होता है तो वो टैंकों की तादाद गिनी जाती है, वो रॉकेट्स की तादाद गिनी जाती है, और वो फला फला तादाद का मुआजना किया जाता है। ये आपने जो अकाउंट्स की पढ़ाई पढ़ी है ना, ये मुआजना सिर्फ वहां चलता है, ये अल्लाह की सुन्नत में ये मुआजना नहीं चलता है। अल्लाह की सुन्नत में मुआजना ये चलता है कि एक भी टैंक ना होंगे तो भी अल्लाह जिसको मुंह के खिलाने का अल्लाह का फैसला होगा, अल्लाह उसको मुंह के खिलाएगा। ये तो यही तो हमारी मजलिसें नशिस्तें हैं जिसमें हमें अपने ईमान को पहचानना है और अल्लाह की कुदरत और अल्लाह की सुन्नत को जानना है और अल्लाह के निजाम को समझना है। लिहाजा अभी दुनिया में मुसलमान बड़े अजीब सूरत हाल से गुजर रहे हैं, बहुत ही कशमकश और बहुत ही तरद्दुद की सूरत हाल से गुजर रहे हैं। उन सूरत हाल में मैं कहता हूँ सबसे बेहतरीन तसल्ली की जगह अगर कोई है, कुरान और हदीस के साथ सीरत जरूर पढ़ना चाहिए। दरअसल कुरान भी पढ़ेंगे आप तो कुरान भी सीरत का खुलासा आपको कुरान में मिलेगा। कुरान तो नज़ूल का जो तरतीब है उसमें सीरत का खुलासा है, लेकिन आप वहां से तफसील जान नहीं पाएंगे। तो वो तफसील जानने के लिए
जो कुरान के अंदर सीरत का खुलासा है वो तफसील जानने के लिए सीरत का मुताला अगर किया जाए तो हमारे लिए बहुत हिम्मत और हौसले बढ़ाने की चीजें मौजूद हैं। और इस्लाम तो डराने और हिम्मत तोड़ने वाली बात को बिल्कुल पसंद नहीं करता। लिहाजा ये हो गया कि अब देख लें आप ग़ज़वे बनी नज़ीर उहद के बाद जो उनके हौसले बढ़ना शुरू हुए थे वो देखिए कैसे गिरना शुरू हुए। बनू नज़ीर के जरिए गिरना शुरू हुए, उसके बाद आपने बदू और आराब को ठंडा किया, फिर ग़ज़वे बदर जिसका वायदा वादा लिया था अबू सुफियान, वादा किया था, धमकी दी थी, वो खुद फिर फुसफुसे साबित हुए। लिहाजा अब ये गिरना ग्राफ सीधे नीचे जाना शुरू हो रहा है, ये अल्लाह का निजाम है। अब इसके बाद ग़ज़वे दूमतुल जंदल, आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने जब देखा कि ये सारी जगहों पर ये सारा मामला ठंडा हो गया है, और शाबान में ये वाकया पेश आया था बदर का, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इधर 6 महीने शव्वाल रमजान शव्वाल ज़िका ज़िलहिज्जा मुहर्रम सफर, ये 6 महीने कोई मुहिम नहीं है, 6 महीनों में एक बड़ी मुहिम जो है वो दूमतुल जंदल है। दूमतुल जंदल अब इस बीच में अमन था, सुकून था, इस बीच में दीन का काम हो रहा है, तबलीग हो रही है और लोगों तक दीन पहुंचाना जा रहा है, फैलाया जा रहा है और दीन बताया जा रहा है और दीनी खिदमत हो रही है और दीनी तालीम और तरगीब का काम हो रहा है। अब 6 महीने के बाद ये खबर मिली कि शाम के करीब जो सरहद है नज्द के बाद जो शाम का इलाका है उस इलाके में लोग लूट मार का माहौल कायम हो गया है और मुसलमानों और जो कुछ भी अहले ईमान इधर से उधर गुजरते हैं उनको पता चलता है, क्योंकि काफिलों का जाना आना तो लगातार जारी रहता था, तो वो लूट मार की सूरत हाल जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम पड़ी तो, और फिर आपको ये भी मालूम पड़ा कि दूमतुल जंदल में एक बहुत बड़ी जमात जमी हो गई है इस तरह करते करते, और अब वो प्लान कर रहे हैं कि मदीने के ऊपर चढ़ाई करें, मदीने पे हमला करें। तो आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने जमान कबीरन तुरी जो अंतुहाज उल मदीना, तो आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने 1000 मुसलमानों के लश्कर के साथ दूमतुल चंदल के लिए रवाना आप रवाना हुए 1000 लश्कर के साथ रबीउल अव्वल के महीने, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात भर सफर में होते, दिन में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहीं रूपोश हो जाते, यानी ऐसी जगह क्याम करते थे कि कोई नजर ना आए, यानी कोई काफिला जा रहा है कोई आ रहा है वो पता ना चले किसी को, तो इस तरह करते रहे यहाँ तक कि अचानक आप वो बात जो मैंने पीछे की थी वो गालिबन वो मुझसे उधर गुजर हो गई, वो बात यहाँ की है कि यहाँ तक यहाँ आप रात को सफर करते थे और दिन में कहीं ऐसी जगह पे रहते थे कि पता ना चले। इस तरह सफर जारी रहा यहाँ तक कि जब आप दूमतुल गंजल पे पहुंचे हैं तो वो वक्त वो था जब वो शाम के वक्त अपने शहर लौट रहे थे सब, यानी अपने आबादी और अपनी रिहाइश की तरफ लौट रहे थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके तमाम जानवरों और उनके जो लोग थे साथ में उनके चरवाहे उन तमाम के ऊपर आपने हमला बोला, तो उस हमले के नतीजे में बहुत सारे उनके चरवाहे कैदी बन गए और बहुत सारे जानवर कब्जे में आ गए। तो जब ये उन्होंने देखा तो ये देखने के बाद उनकी वो खौफजदा हो गए और वो सारे लोग जो है वो पहाड़ों में जाके पनाह गुजी हो गए, और कोई भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाबले के लिए और इस लश्कर के मुकाबले के लिए सामने ना आ सका। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहां क्याम किया और उसके बाद आप सल्लम वहां से जब मुकाबले की बात खत्म हो गई और जब किसी की तरफ से कोई जवाब या कोई दूसरी जवाबी कार्रवाई का कोई इम्कान ही नजर नहीं बाकी रहा तो आप सल्लम ने मदीने वापसी का इरादा फरमाया। ये सारी बातें इकट्ठा कर लीजिए आप, ये सारी बातें यानी आप सल्लम की यके बार गिरे जिसने सबकी सब तरफ से इनफरादी हिम्मतें और इनफरादी उनका जोर तोड़ दिया, यके बाद दिगरे यके बाद दिगरे। लिहाजा सन रबीउल अव्वल के बाद सन 4 हिजरी का वाकया है, यानी सन पांच में, यानी सन 5 के अंदर रबीउल अव्वल में और शव्वाल में हुई है ग़ज़वा अहज़ाब। अब रबीउल आखिर जमादिल अव्वल जमादिल आखिर रजब शाबान रमजान 6 महीने के बाद, फिर 6 महीने के बाद ग़ज़वा अहज़ाब का वाकया पेश आता है। अब इस तनाजुर में आप देखें कि इनफरादी जोर इनका सब टूट गया, यहूद का टूट गया, मुनाफिकीन का टूट गया, आराब का टूट गया, कबायल का टूट गया, कुरैश का टूट गया। अब इनके पास एक ही ऑप्शन बचा था, वो क्या ऑप्शन बचा था कि भाई आप सब मिलके इनके ऊपर इनसे मुकाबला करें और सब मिलके इनके लिए मतलब सामने आए।
लिहाजा उसके लिए उन्होंने 10,000 का लश्कर जमा करके वो मदीने पहुंचे थे, 10,000 का लश्कर। अब जाहिर सी बात है ये आखिरी ताकत और आखिरी हरबा था और आखिरी उनके लिए उनके बस का मोर्चा था, ये यानी आखिरी उनके तरफ से आखिरी कोशिश थी, क्योंकि अब इसके बाद दूसरी कोई चीज नहीं बची थी। जो वो पूरे तौर पर तमाम कबाइल को जमा करके मुत्तहदा मुत्तहदा क्या कहते हैं कि ताकतें मुत्तहदा ताकतों में भी जब शिकस्त हो गई तो अब किस्सा खत्म। इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गज़वे खंदक के खात्मे पर फरमाया था कि अल आन नख्ज़ूहुम वला यख्ज़ूना, अब हमारी चढ़ाइयां हमारी तरफ से होंगी, उनकी चढ़ाई का जोर खत्म हो गया। लिहाजा क्या है इसमें इसमें बात, हमने पहले भी कहा कि खुदा न खास्ता हमारी बात से ये बात ना निकाली जाए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का इरादा और नियत भी ये नहीं थी कि इख्तदार मुझे हासिल हो जाए, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी मेहनत और सारी कोशिश और सारी का जो मकसद वो क्या था, लितकून कलिमतुल्लाह हियल उलिया والذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله, तमाम जो दीन लोगों ने अपनी तरफ से बना रखे हैं उस दीन में ये बात साफ हो जानी चाहिए कि बतौर दीन अल्लाह के नजदीक अगर कोई दीन कबूल किया जाएगा वो सिर्फ दीन इस्लाम है। ये दीन कोई सियासी पार्टी नहीं है कि मैं गालिब आ जाऊं, ये गलबे का मामला नहीं है, ये मामला ये है कि आपके सामने ये हकीकत वाजे हो जाए कि कयामत में दीन सिर्फ इस्लाम कबूल होगा। अगर वो दीन लेकर नहीं आओगे तो तुम्हारा नुकसान है। इस हकीकत को समझाना है कि दीन दुनिया में हर इंसान सिर्फ अल्लाह के दीन को गालिब करने और बुलंद करने की कोशिश करे, अल्लाह की बात करे, अल्लाह को राजी करने की कोशिश करे। इस हकीकत को समझ जाओ और इसी हकीकत के पीछे लग जाओ, वरना कल का नुकसान वरना सोचने की बात है। अगर पूरी दुनिया अगर काफिर हो जाती है, अल्लाह की जात में कोई ऐब नहीं लगने वाला, और अगर पूरी दुनिया अगर अल्लाह की इबादत में लग जाती है तो अल्लाह की शान में कोई इजाफा नहीं होने वाला, तो फिर इस मकसद इस मेहनत का फायदा क्या है? इस मेहनत का फायदा हमारे लिए, इस मेहनत का खुलासा हमारे लिए है कि हमें कयामत के दिन उस खतरनाक अजाब से बचाया जा सके जिस अजाब में मुब्तला होने के बाद उससे छुटकारे का, यानी कुफर के साथ अगर कोई गया तो उससे छुटकारे का कोई इम्कान नहीं, और वो अजाब ऐसा खतरनाक है कि इंसान सोच नहीं सकता। यानी उस अजाब की खतरनाकी, उस जहन्नम की आग और वहां की जो सूरत हाल और वहां का जो खाना या तजर्रादी कैसी कैसी बातें उस अजाब की कुरान में जिक्र है। लिहाजा उससे बचाना मकसूद है। ये इन सब मेहनतों का खुलासा ये नहीं है कि हम गालिब हो जाएं, हम जिसको चाहें मारें और हम जिसको चाहें पकड़ लें, हम जिसको चाहें कत्ल करें, हम जिसको चाहें छोड़ दें, ये मकसद नहीं है। मकसद ये है कि इस हकीकत को जान लो कि क़यामत में सिर्फ लियुज़हिरहु अला दीन कुल्ले, एक ही दीन कबूल होगा अल्लाह के नजदीक, और उस दीन को गालिब करो और उसी दीन की बात करो, ये तुम्हारे फायदे का सामान। अल्लाह ताला हमें सही हिम्मत और सही हौसला और सही समझ अता फरमाए, और खास तौर से इस फितने और इस अजीब कश्मकश के दौर में अल्लाह ताला मुसलमानों की खास रहनुमाई फरमाए। बेशक मुसलमान इस वक्त बहुत कहीं मायूसी के शिकार हैं, कहीं तरद्दुत और कश्मकश के शिकार हैं, और हल सिर्फ यही है कि इंसान फफिर्रू इलल्लाह व अनीबू इला रब्बिकुम अस्लिमू लह, अल्लाह की तरफ पलट के आओ और अल्लाह के सामने अपने आप को अल्लाह के हवाले कर दो। अल्लाह ताला हमें सही समझ नसीब फरमाए और कहने सुनने से ज्यादा अमल की तौफीक दे।